हेलो दोस्तों, आपसे कल को मेरे यूट्यूब चैनल पर आज मैं दिल्ली के लिए ट्रेन पकड़ूंगा तो आखिर बार इस खूबसूरती को अपनी आंखों में कैद करूँगी दोस्तों। और ये फिर दिन में कितना अच्छा लगेगा, रात में क्या लगता है ना दोस्तों। फिर हम लोग बाजार में आके अपने बाजार के पड़ाव से लिट्टी चोखा खाते हैं। मेरी मम्मी खा रही हैं। अभी खाने पीने के बाद मैं बैठ गई हूँ दोस्तों। मैं 4 बजे बैठी हुई, 6 बजे आखिरकार मैं स्टेशन पर पहुँच गई दोस्तों। मैं इस स्टेशन को भी आखिरी बार कैद कर ली। पता नहीं अब कब दर्शन होंगे स्टेशन के दोस्तों। मैंने ट्रेन पकड़ ली है। अब बैकग्राउंड को थोड़ा इग्नोर करना, फ़ोन के कवर को भी, क्योंकि अगर आप एक लड़की हो, अगर आपको कोई मिरर दिख गया, अगर आपने मिरर में पोज नहीं लिया तो आपका उस दिन नहीं गुजरेगा दोस्तों। बाकी दोस्तों हम लोगों ने अच्छे से ट्रेन पकड़ ली है। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जब तक ले सब्सक्राइब में दोस्तों, मैं बताऊँगी कि मैं घर कैसे पहुँची, कब पहुँची। बाय बाय दोस्तों, सब्सक्राइब मी दोस्तों।